हे गाइस, ट्रैवल यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी इनेबल कर दीजिए। इससे ये होगा कि जो भी लेटेस्ट वीडियो मैं डालूंगा सबसे पहले आपको मिल पाएगी और आप इन वीडियो का मजा ले पाएंगे। तो गाइस, मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉय है और ये है आप सभी का फेवरेट एरोप्लेनिस्ट पावर प्लेन। तो गाइस, ये है एक पावर प्लेन और ये लगा है इसका रिमोट और यहीं से ये उड़ेगा और ये एयर वाला, यानी कि इसमें हवा आती है तो ये ऊपर को उड़ता है। यहाँ पे लिखा हुआ है सुपर एरोप्लेनिस्ट पावर प्लेन और इस टाइप का दिखता है। 6 साल से ऊपर के बच्चे के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है और पीछे दिया हुआ है कि कैसे ये उड़ेगा। ठीक है, 4 डबल एस लगेंगे इसमें और फिर ये यहाँ से हम इसको दबाएंगे तो फिर ये यहाँ से एयर जाएगी और फिर ये उड़ने लगेगा। तो जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग। कीमत की बात करें तो इसकी जो कीमत है वो है 150 रुपीज़ और ये मैंने परचेज़ किया है ऑफलाइन मार्केट से। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो इसको करते हैं ओपन यहाँ से। तो ये निकला हमारा रिमोट पहले, तो गाइस ये आ गया हमारा प्लेन और बहुत ही हल्का है ये तो। हो गाइस, ये तो बहुत ज़्यादा हल्का है। मुझे लगता है यहाँ से हवा जाएगी तो ही ये फ़ैन घूमेगा इसका और फिर ये आगे को उड़ेगा। तो ये है इसके स्टैंड जिस पे कि ये खड़ा होगा, तो इसको लगाएंगे हम यहाँ पे। ठीक है गाइस, तो ये लगेगा ऐसे और ये इस टाइप का दिखेगा और यहाँ से एयर जब जाएगी तब ये घूमेगा। तो यहाँ डालते हैं डबल ए सेल्स अपने। तो इसे कर लेते हैं पहले ओपन। तो गाइस इसमें डालेंगे 4 डबल ए सेल। तो डाल दिए हमने सेल और इसको लगा देते हैं हम। तो गाइस डाल दिया हमने बैटरी। अब चलिए इसको देखते हैं टेस्टिंग करके आउटडोर में कैसा चलता है। तो गाइस, आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू एंड बाय बाय।